हाँ जी आ हैगा अपने कुले फॉइल बाइंडर। ठीक है आप इधरों बाजू करन लगे हैं पहला। ठीक है ये इस तरह का होंगे फॉइल बाइंडर क्रीम की तरह। ठीक है वाइट वाइट क्रीम की तरह तो सुकन तो बाद ही हो जाता है ट्रांसपेरेंट। ठीक है इनू आप डायरैक्ट ही यूज़ करना ये कुछ थोड़ा तो मिक्स करने की जरूरत नहीं कोई फिक्सर वगैरह या कोई भी होर मिक्स करने की जरूरत नहीं ये डायरैक्ट ही यूज़ होएगा। ठीक है इनू इस तरह तुम पहले बाहर कढ लेना है। ठीक है अपन साइड पर रख देंगे। ये अपना स्टैंसिल है स्टैंसिल की मैं सिर्फ आही वेल बनानी है इतने मैं सैलो टेप लगा के इधरों डिजाइन बंद कर दिता है तो इतने मैं बाजू कर रही हाँ। इतने मैं निशान लगाए हुए नेगे। ठीक है इतों तक हैगा निशान इतने आप न्यूज़पेपर रख लाँगे कि अगे तक ना जाए। ठीक है ओके ये आप एक्सक्यूज़ी तुहानू कलर्स वाली शॉप तो जितों पेंट वगैरह मिलते हैं घर करन वाले उतों मिल सकते हैं जिमें मेरे को लोहे की पत्री वाला कुछ सीगा जंत्र जा मैं ये ले लिया ये भी यूज़ कर सकते हैं या कोई भी हार्ड कार्ड गत्ते दा जो ब्रांडेड कपड़े होंगे उन्होंने नाल टैग लगे होंगे ना वो तुसी देखोगे बहुत ही ज़्यादा हार्ड होंगे है वो भी तुसी यूज़ कर सकते हो। ठीक है मैं ये नाल करन लगी हाँ पहला आप एक्सक्यूज़ी तो इनू लैना है। ठीक है फिर इतने आप रख के पूरे सॉफ्ट हैंड ना लेके जाना है प्रेशर नहीं पाना। ठीक है भी एवं पूरा दबा के नहीं करना सॉफ्ट हैंड ना करना है। ठीक है बिल्कुल सॉफ्ट हैंड ना मैं चला रही हूँ इनू ठीक है बिल्कुल सॉफ्ट हैंड नाल पोला पोला चला रही हूँ मैं उसके ऊपर प्रेशर नहीं पा रही मैं। ठीक है हूँ आप चक लेंगे आराम नाल। ठीक है इस तरह अपना फॉइल ठीक है ऐसे तरह आप दूसरी साइड कर लेंगे। ठीक है इस तरह ही मैं दूसरी साइड रख लिया तो आप दूसरी साइड करेंगे। ओके
ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਟੈਂਸਿਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲੱਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪੱਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਕਿਊਜ਼ੀ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਹੀ ਉਤਾਰ ਲਾਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਨਾਲ ਬਣਿਆ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਉੱਧਰ ਸੂਟ 'ਤੇ ਘੇਰਾ ਕਰਨਾ ਉਹ ਸੈਲੋ ਟੇਪ ਉਤਾਰ ਕੇ ਪੂਰਾ ਚੌੜਾ ਚੌੜਾ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦੁਪੱਟਾ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂਗੀ। ਦੁਪੱਟਾ ਆਪਾਂ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਪਤਲੀ ਹੋਈ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੰਨੀ ਕੰਨੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਬਾਜੂ 'ਤੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹੀ ਦੁਪੱਟੇ ਦੀ ਫੋਰ ਸਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਬਾਰਡਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੀ ਕਰਾਂਗੀ। ਓਕੇ, ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੁਪੱਟੇ ਦੇ ਫੋਰ ਸਾਈਡ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਆਪਾਂ ਦੁਪੱਟੇ ਦੇ ਫੋਰ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਲੰਕਾਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਐਂਡ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕੰਮ, ਇੱਧਰੋਂ ਵੀ ਗਿੱਲਾ ਸੀ ਉੱਧਰੋਂ ਵੀ ਗਿੱਲਾ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਸੁੱਕਣ ਦਿੱਤਾ। 6 ਵਜੇ ਆਪਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, 6 ਤੋਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀਤਾ। ਇੱਥੇ ਆਹ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਧਰੋਂ ਵੀ ਪਕੜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ, ਇੱਧਰੋਂ ਵੀ ਪਕੜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ ਸਟੈਂਸਲ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਸੀਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੁੱਕਣ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਹੁਣ ਕੀਤਾ ਇੰਨਾ ਕੁ ਪਾਰਟ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਪਾਰਟ ਹੀ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਅੱਧਾ ਸੁੱਕ ਗਿਆ, ਅੱਧਾ ਗਿੱਲਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸੁਬਾਹ ਤੱਕ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖਾਂਗੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੁੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰੂਗਾ, ਇਹ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰੂਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਚਿਪਚਿਪ ਇਹਦੀ ਸੁਬਾਹ ਤੱਕ ਰਹੂਗੀ, ਸੁੱਕ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਚਿਪਚਿਪ ਇਹਦੀ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਚਮਕੀ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਫੋਇਲ ਪੇਪਰ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਸ 'ਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਉੱਧਰ ਘੇਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਧਰ ਬਾਜੂ ਹੋ ਗਏ ਸੀਗੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਆਪਾਂ ਘੇਰਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਸੈਲੋ ਟੇਪ ਮੈਂ ਉਤਾਰਤੀ ਹੈ ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟੈਂਸਲ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਸਟੈਂਸਲ ਰੈਡੀ ਕਰਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੂਰੇ ਘੇਰੇ ਦਾ ਲੰਬਾ, 25 ਇੰਚ ਤੱਕ ਲੰਬਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਣ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, 21 ਵਾਰੀ ਰੱਖ ਕੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋਫਟਲੀ ਹੈਂਡ ਨਾਲ ਇੱਧਰ ਆਪਾਂ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਬਣੇਗਾ ਆਪਣਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਕਿਊਜ਼ੀ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਹ ਵਾਲੀ ਲਾਈਨਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ,
ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਵਾਈਪਰ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਕੁਅਲ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਚੁੱਕਣਾ ਆਪਾਂ। ਓਕੇ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਨਾਲ ਬਣਿਆ ਡਿਜ਼ਾਈਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਨਾਲ ਬਣਿਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਕਿਤੋਂ ਨਹੀਂ ਫੈਲਿਆ ਕਰਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਇਹ ਸਟੈਂਸਿਲ 'ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਉਹੀ ਸਕਿਊਜ਼ੀ ਆਪਾਂ ਲੈਣੀ ਆ। ਇਹਨੂੰ ਸਾਫ ਕਰਕੇ ਸਕਿਊਜ਼ੀ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਬਸ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਫਿੱਟ ਕਰਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਇੰਨਾ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਸੀਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਟੈਂਸਿਲ ਵਾਸ਼ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਸੁਬਹਾ ਤੱਕ ਇਹ ਆਪਣਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਟੈਂਸਿਲ ਨੂੰ ਵਾਸ਼ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵਧੀਆ ਸੋਫਟ ਸੋਫਟ ਹੱਥ ਪੋਲੇ ਪੋਲੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ, ਵੀ ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧੱਕਾ ਨਾ ਕਰੋਗੀ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਸਟੈਂਸਿਲ ਖਰਾਬ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਆਪਾਂ ਸੁਬਹਾ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਚਮਕੀ ਲਗਾਵਾਂਗੇ, ਸੁਬਹਾ ਤੱਕ ਇਹ ਟਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਚਮਕੀ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਫੋਇਲ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਫੋਇਲ ਪੇਪਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਔਡਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਔਡਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਓਕੇ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਸੁਬਹਾ ਚਮਕੀ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਇਸ 'ਤੇ ਤਾਂ। ਓਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਟਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ, ਅਤੇ ਸੁਬਹਾ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਪਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਚਿਪ ਚਿਪ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦੁਪੱਟੇ 'ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਊਂਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਚਿਪ ਚਿਪ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਸ 'ਤੇ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਚਮਕੀ, ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਇਸ 'ਤੇ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਇਹ ਚਮਕੀ ਸਿਲਵਰ ਕਲਰ ਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਲਾਈਟ ਪਰਪਲ ਸ਼ੇਡ ਹੈ ਇਸ 'ਤੇ ਆਪਣਾ, ਸਿਲਵਰ ਕਲਰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੂਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹੀ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਨਾ ਨੰਬਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਨੰਬਰ ਦੇ ਸਦਕੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਮੋਟੀ ਪਤਲੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਹਦਾ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵੀ ਰਿਜੈਕਟ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੋਟਾ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਉਸ ਨਾਲੋਂ ਪਤਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਬਰੀਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਮਤਲਬ ਉਸ ਨਾਲੋਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵੀ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਲੁੱਕ ਦਾ ਫਰਕ ਪਊਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵੀ ਉਹ ਮੋਟੀ ਮੋਟੀ ਜਿਹੀ ਲੱਗੂਗੀ ਉੱਪਰ, ਅਤੇ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਐਵੇਂ ਪਲੇਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਫੋਇਲ ਪੇਪਰ ਲਗਾਇਆ ਹੋਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਚਮਕੀ ਦਾ ਅਤੇ ਇਸ ਚਮਕੀ ਦਾ। ਐਵੇਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਉੱਪਰ ਇਹਦੇ ਰਗੜ ਰਗੜ ਕੇ ਆਪਾਂ ਲਗਾ ਲਈਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਚਮਕੀ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਪਕੜ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਇਹੀ ਡਸਟ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਕਰਕੇ
लगा लाँगी। इनू तुसी जो सुक जाता वधिया चंगी तरह उदो बैक साइड तो प्रेस करनी है, फिर हफ्ते 10 दिन बाद वॉश करना है, ठीक है। इनू जल्दी वॉश नहीं करना, ठीक है। जे हो सके तो तुसी आपदा अपने जो भी मैरिज फंक्शन नेंगे उत्थे तुसी पाओ, है ना। इन्नी जल्दी गंदा भी नहीं हुंदा, तुसी संभाल के रखो। तो 2-3 फंक्शन तुसी अपने कंप्लीट करो, फिर उस तो बाद वॉश करो, ठीक है। जे थोड़ा गंदा हो भी जाता फिर तुसी कर लो वॉश, कोई चक्कर नहीं गा। सॉफ्टली हैंड नाल तुसी वॉश करना है, ज़्यादा रगड़ना नहीं गा इनू, ठीक है। वैसे तुसी इनू हफ्ते 10 दिन बाद वॉश कर सकते हो, जे उदो भी जरूरत नहीं तो ना करो, ठीक है। जरूरी नहीं हैगा कि तुसी वॉश करना ही करना है। जे थोनू नहीं जरूरत लगती भी थोड़ा कपड़ा सूट साफ है, हजे लोड़ नहीं हैगी, तो उन्हों ना वॉश करो, ठीक है। ऐसे पोजिशन बस इनू थोड़ा जहा जिमें अपना दुपट्टे वाला वध सुकया होगा उत्थे आप फॉइल पेपर भी लगा सकते हैं, चमकी तो लग ही लग जाऊगी। पर हुण जिमें ये थोड़ा घट गिला आप बाद चो किता सुकता हैगा, सॉरी भी घट सुका है ता करके ये सिर्फ हुण चमकी ही लगा सकते। आप फॉइल पेपर लगावे तो शायद वो तंग करूगा, तो इदू बस मतलब थोड़ा जहा अपन होर टाइम सुखा लाँगे तो फॉइल पेपर भी बहुत वधिया लग जूगा इसते, ठीक है। जिमें अपना दुपट्टा वध टाइम का किया होगा वो तो अपना हूँ फॉइल पेपर भी लग सकता है, पर आप इस चमकी ही करनी है इस सूट पर, तो दोनों चीज़ा मिक्स नहीं कर सकते। तो मैं तुम्हें थोड़ा जहा उस एक पत्ती से लगा के दिखा दूंगी साइड तो, जिथे भी इन्ना पता ना लगे। इनू तुसी पूरा वधिया प्रेस करके ना एवं चंगी तरह चिपकाना है नाल, ठीक है, कि अपना भी वॉश करे तो लै ना जाए। पूरा चंगी तरह तुसी प्रेस करके इन नाल लगाना है। ये मेरा पोला पोला रिमिज में मैं थोड़ा कहा भी सॉफ्ट हैंड नाल मैं वो पत्री चला रही थी एक्सक्यूजी, तो ये चीज़ में सॉफ्ट हैंड नाल नहीं, वधिया चंगी तरह रगड़ के तुसी ये नाल अटैच करना है, ठीक है। ठीक है, सारा अपना लग चुका है। हुण आपां इहनूं पेपर की मदद नाल चुक लाँगे।
इत्थे आपां पेपर कोई भी पेज वगैरह तुसी लगा के नीचे इस तरह ईजीली तुहानू अपनी डस्ट एक्स्ट्रा कट्ठी कर सकते हैं आपां। ठीक है, ओके। देखो कितना सोहना बन गया। ठीक है, हाँ जी, देखो अपना दुपट्टा भी सारा बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होया पे डिज़ाइन है। ठीक है, ये है मतलब थोड़ा जा भी वो नालों वाद सुक्या होया पर चिप चिप पूरी है। ठीक है, भी अपन ये टेंशन नहीं हैगी भी अपन नू 4 घंटे रखना 5 घंटे रखना है, भी जे बद रखता भी चमकी लगेगी कि नहीं लगेगी उस चीज़ की कोई टेंशन नहीं हैगी। ठीक है, जे तुसी रात में लगा के रख दें हो तो सुबह चमकी लगा लें हो तो आराम नाल तुहाडी चमकी तो वॉलपेपर लग सकता है। ठीक है, भी कई बाइंडर इस तरह के आ रहे हैं कि मार्केट के ज़्यादा सुक जाता है तो वो चमकी भी नहीं लगती गी, वॉलपेपर तो की लगना है। ठीक है, तो ये कोई वही जी दिक्कत नहीं हैगी, ये चिप चिप रही हैगी, जो तुम आराम चमकी तो फॉयल पेपर लगा सकते हो गे सुकन तो बाद जो मर्जी। ठीक है, बस इनू इन्ना कि धुप्पे ना सुकाओ। ठीक है, जे तुम धुप्पे सुकाने तो यदि आ चीज़ मॉइस्चराइजर जमा ही हो जाता है, उस धुप्पे सुका थोड़ा जहा दिक्कत आऊगी कि थोड़ी चमकी ना जे ज़्यादा कड़क हो गया तो थोड़ी चमकी ना लगे, पर ये जो शाम में आप अंदर सुकाने उदो कोई दिक्कत नहीं आती इस चीज़ की। ठीक है, मैं इस साइड पर फ्लावर एक्सट्रा हैगा इस पर फॉयल पेपर लगा के दिखाऊंगी। ठीक है, आए सिल्वर पेपर फॉयल पेपर है, ये मेरे को गोल्डन से मल्टी कलर 2-3 तरह के पेपर ने गे। ठीक है, हूँ जितों भी आप जिमें लगा इधरों प्लेन है ये डल हैगा। ठीक है, इधरों शाइनिंग है, जी डल वाली साइड है वो आप नीचे रखा। ठीक है, इस तरह इनू रगड़ा, इस तरह देखो लग गया ना। जिमें तुसी एक एक पत्ती करके लगाने हो ना तो बहुत वधिया लगता हैगा। ठीक है, बहुत ईजी लग जाता है। बाकी तो आप चमकी ही लगानी है, ये बस थोड़ा लुक का फर्क पैंदा है। देखो जिथों छुट जे जाए उत्थे फिर दोबारे तुसी इस तरह लगा के कर सकते हो। कई बार ना इस तरह जिवें पेपर के बिच ही रहा हुंदा ना, पर जे आप वो चीज़ रख देने जिथों उड्डिया होया वह तो लगेगा ही नहीं है ना, दूसरी जगह कंप्लीट हो जूगी जिथे पेपर होगा, जिथे पेपर नहीं होगा वो जगह कंप्लीट नहीं होगी। ठीक है, इस तरह अपना ये पेपर लग जाता है, बस ये मतलब प्लेन प्लेन लुक दिंदा है तो वो अपना थोड़ा दानेदार जी लुक दिंदा है चमकी। आप इतने दोनों बराबर करके दिखाने गे लुक का फर्क। बस थोड़ा जहा है कि अपना चमकी का खलारा बहुत ज़्यादा पैंदा है फॉइल पेपर का, उस तरह कुछ नहीं होता।
ठीक है, ये अपना ज़्यादा सुक गया है ता करके आप इतने फॉयल पेपर ईजीली लगा सकते हैं। ठीक है, चमकी तो लगेगी लगेगी, फॉयल पेपर भी हूँ लगा सकते हैं। ठीक है, जे थोड़ा जहा गिला हो गए, ज़्यादा ना सुकया हो, फिर अपनों फॉयल पेपर लगाने से थोड़ी जी दिक्कत आती है। ठीक है, देखो इस तरह की लुक लग रही है। ठीक है, ये जिवें दानेदार जी लुक लग रही है, ये अपनी प्लेन प्लेन लुक लग रही है। ठीक है, फर्क तो हैगा ही है, भी फॉयल पेपर ज़्यादा सोहना लगता है चमकी नालों। ओके जी, तुसी देख सकते हो आप पूरी चमकी लगा ली हैगी। ठीक है, फोर साइड बस हूँ इनू अड्डे तो चक के आप झाड़ लाँगे, बाकी मैं ब्रश नाल कट्ठी कर ली है डस्ट जिनी भी एक्सट्रा सीगी, तो चुक के वो झाड़ लाँगे अड्डे विचों बाहर हाथों कट के। ठीक है, फिर मैं तुहानू दिखाउनी आ कंप्लीट। हाँ जी, इस वीडियो दे विच तुहानू बहुत ही वधिया सारी जानकारी मिल चुकी है फॉयल पेंटिंग दे बारे। जे इस तो भी इलावा तुहानू कुछ होर कुछ पूछना तो मैनू कमेंट कर सकते होंगे, तो मैं कमेंट विच भी रिप्लाई कर दूँगी, जा फिर जे कुछ लग्या तो वीडियो होर बना देंगे आपां। ठीक है, मेरी वीडियो नू वध तो वध तुसी शेयर करो, भी जिहड़ियां कुड़ियां फॉयल पेंटिंग फीस दे के नहीं सीख सकदियां वो इस तरह अपना वीडियो तो फायदा उठा सकते नेगे। ठीक है, तो सारा समान मेरे को अवेलेबल हैगा, तो तुसी मेरे को मैनु ऑर्डर कर सकते हो, तो टाइटल दे विच मेरा फोन नंबर हैगा, वट्सअप नंबर तुसी मैनु वट्सअप कर सकते हो। ठीक है, फॉयल बाइंडर मिल्की सारा कुछ ये विच, सिर्फ मैं फॉयल बाइंडर की वीडियो पाई हैगी, तो अगली नैक्सट वीडियो मैं तुहानू तुहाडे वास्ते मिल्की वाली वीडियो भी लैके आवांगी। ठीक है, ओके फ्रेंड्स, बाय।